यार जितने भी बच्चे होते हैं ना, चाहे स्ट्रीट्स के हों, खुद के हों, कुछ डिफरेंस नहीं होता है। सब बच्चों को एक ही तरीके से देखा जाना चाहिए, है ना। आत्मा दोनों में ही है, तो ट्रीट भी दोनों को सेम वे में ही किया जाए। अब ऐसा होता है ना, कुछ लोग क्या करते हैं, जो अपने पेट्स पाले होते हैं उनको तो बहुत केयर करते हैं, बट हाँ, जब सामने गली के ऐसे स्ट्रीट डॉग्स दिखते हैं तो उन्हें दूर भगाते हैं। ये चीज़ गलत है और इस चीज़ को कहीं ना कहीं हमें ध्यान रखना चाहिए।